तेरी इसका क्या हो गया? एग्जॉस्ट लगा के जो चलाने में जो एक अलग ही एक्साइटमेंट है ना भाई, उस वजह से ना नींद नहीं आया। टनल गाइस, ओह क्या साउंड है भाई। ये आज हम लोग सभी लोग आए हैं। गुड मॉर्निंग गाइस, और एक नया दिन का सुबह और एक वीडियो। सो गाइस अभी फ़िलहाल आप लोगों को दिखा देते हैं, जस्ट सुबह हुआ है और मेरा क्रॉस फायर को मैं बाहर ऑलरेडी निकाल भी दिया हूँ, ठीक है। सो एग्जॉस्ट लगा हुआ है। सो पूरा रात ना नींद नहीं आया, इस वजह से कब चलाऊँगा। एग्जॉस्ट लगा के जो चलाने में जो एक अलग ही एक्साइटमेंट है ना भाई, उस वजह से ना नींद नहीं आया। सुबह का दिखा देता हूँ, 5:35 हो रहा है। तो भाई चलो फटाफट भाई रेडी होते हैं, मुँह हाथ पा धोते हैं और निकलते हैं। आप लोग गोप्रो में एंजॉय करो। सो भाई बाइक को बाहर निकालिए, ठीक है, और मैं भी गियर अप हो गया हूँ। सो भाई सुबह एक कांड हो गया है। सो भाई पीटीआर के साथ कांड ना हुआ तो हो सकता है। ग्लव्स नहीं मिल रहा है, कहाँ पे रख दिया है मैंने। सो एक ग्लव्स पहन के जाना पड़ रहा है, वो भी बड़ा वाला भी ग्लव्स नहीं मिल रहा है, कहाँ रख दिया। सो भाई चलो, सबका नींद उड़ जाएगा। इधर से अगर स्टार्ट दे दूंगा तो सामने चल के देता हूँ स्टार्ट। ओहो क्या साउंड है भाई। अभी तो स्लीप ऑन है ना, इस वजह से उतना गूंजता नहीं है। अगर फुल सिस्टम हो जाए ना, बाप रे बाप खतरनाक। ओहो क्या साउंड है भाई। ओहो स्लीप ऑन में दिल खुश। ओहो भाई साहब, आज भाई बारिश का भी मौसम लग रहा है, बारिश भी होगा शायद से। भगवान भी खुश भाई, मैंने एग्जॉस्ट लगाया ना। स्लीप ऑन में इतना अच्छा साउंड निकल के आ रहा है, तो सोचो भाई फुल सिस्टम होता तो क्या ही होता भाई। पहली बार एग्जॉस्ट लगा के चला रहा हूँ ना, मतलब एक अच्छा भी लग रहा है और डर भी लग रहा है। मैं आपको बोल के ना बयान नहीं कर पाऊंगा। स्टॉक में चलाता था इतना मजा नहीं आता था भाई, आज जो मजा आ रहा है भाई, स्पीचलेस भाई। कुछ बोल पाऊंगा सब भी नहीं है मुंह से भाई। क्या बोलूं, क्या बोल रहा हूँ मैं, भूल गया मैं क्या बोल रहा था, क्या नहीं बोलूं बस। क्या बैकफायर मार रहा है भाई साहब। टनल गाइस, ओफ भाई साहब। चला के मजा आएगा। अभी हम लोग उठ चुके हैं हाईवे पे, ठीक है। इधर से दोनों रास्ता कटता है, जितना भी बार आता है आप लोगों को दिखाता हूँ। एक चला जाता है NH6, एक चला जाता है NH2। बाएं तरफ वाला चला जाता है NH6, सीधा चला जाता है NH2। सो हम लोग NH2 पे चलेंगे। ऐसा जैम नहीं रहता है, खाली रहता है रोड, लेकिन आज जैम है। तो भाई लगभग ना भाई 3 महीना 3.5 महीना के बाद भाई जाके राइड पे आ रहा हूँ। आप लोगों को मैं एक वीडियो पे बताया भी था, अपना ग्रुप का एक भैया है राजीव भैया, जिनका ना एक्सीडेंट हुआ था संडे राइड पे आके। सो अपना किसी लोगों का कुछ होता है ना, तो एक डर सा बैठ जाता है दिमाग पे, मन में। सो इस वजह से ना मैं राइड भी नहीं करता था। और एक कारण था कि स्टॉक एग्जॉस्ट भी था, इस वजह से स्टॉक एग्जॉस्ट पे चलाते ना भाई और अच्छा नहीं लग रहा था। संडे राइड पे अब आओगे ना, थोड़ा सा आपको साउंड सुनने के लिए मिल जाए ना, सो बढ़िया रहता है। जो स्लीप ऑन लगाया मैंने भाई एकदम परफेक्ट है भाई साहब। आज तो NH2 में कितना जैम है, कैसे चलाओ गाड़ी। ये रोड ना खाली रहता है, शायद से किसी काम हो रहा है क्या रोड पे, नहीं तो फिर ये पास वाला रोड बंद क्यों है पता नहीं भाई। जगह जगह पे भाई गाड़ी खराब होके रखा है। अच्छा ये ब्रिज बंद है क्यों पता नहीं। इसका क्या हो गया।
चुका है डानकुनी टोल भाई। सब भाई डानकुनी टोल क्रॉस करने के बाद रुकते हैं जितना भी बाइकर है। हमारा ग्रुप कहाँ है भाई, हमारा ग्रुप बंदे लोग कहाँ है देखना पड़ेगा। ये मुझे पहचान नहीं पा रहा है। कुत्ता है सब। ओह भाई बढ़िया किया हुआ है सिटी 650 को। अरे बाप रे खतरनाक। तो भाई आज भगवान भाई ना 4 व्हीलर लेके आया, ऐसे ही किया है। आज बारिश का मौसम है। কি খবর বলো ভাই? ভালো তো ভাই? আমাকে কল করেছিলি ভাই, আমি খেয়াল করিনি, বাইক চালাচ্ছিলাম তো। আরে বাপ রে বুম বুম। मैं चाबी खोल लेता हूँ। कंपटीशन रेप बैटल हो रहा है। सब देख रहे हो छोटे छोटे भाई लोग आते हैं बाइक देखने के लिए। छोटे नहीं छोटे बड़े सब भाई लोग आते हैं। और अगर मेरा घर सामने होता ना मैं भी आ जाता बाइक देखने के लिए। अच्छा लगता है भाई। चलो भाई निकलते हैं। सही है भाई। ओहो मैं और अमन भाई राइड करते करते चलेंगे क्योंकि रूपक भैया ना निकल गया है। अभी समर का टाइम है, जितना लेट होगा उतना गर्मी ज्यादा है। आज तो मौसम सही है। बाप रे बाप क्या साउंड आ रहा है। भाई क्या शानदार वेदर है आज। बिल्कुल भी गर्मी नहीं लग रहा है। मैंने सोचा था कि गर्मी लगेगा लेकिन नहीं भाई। आज बहुत ज्यादा लौड़ी है भाई। आज धीमे धीमे चलाना ही बेहतर है। भाई इतना दिन यही मिस था पता है। मैं अकेला आता हूँ और सभी लोग निकल जाते हैं ना। क्या होता था कि स्टॉक में ये मज़ा नहीं था और आप लोग भी बोलते थे भैया क्या दिखा रहे हो रोड पे, साउंड ही नहीं आता है उतना अच्छा। अब बोलो अब कैसा साउंड आ रहा है? जितना भी आ रहा है सही आ रहा है ना। छोटे छोटे बच्चे लोग रास्ते के साइड पे खड़े हुए हैं, बाय बाय कर रहा है। मैंने भी बाय बाय कर दिया। और गाइस सामने चल रहा है ना 450 GS। मैं सोच रहा था ना इस बाइक का ना एक टेस्ट राइड रिव्यू करूं। बहुत ही अच्छा लग रहा है, पीछे से रास्ते पे दिखने के लिए मिल गया। शानदार बाइक है। मैं भैया का एक बार थम्स अप दिखा देता हूँ। थैंक यू भैया थैंक यू।
भाई सभी को रिस्पेक्ट देना चाहिए। भैया ने मेरे को हाथ दिखाया, बोला कि रुको मुझे जाने दो, इधर से ओवरटेक मत मारो, और मैंने भी एक हाथ दिखा दिया थम्स अप। मुझे मेरा ना हॉर्न बजाने का आदत नहीं है, क्योंकि स्टॉक जब था ना तब भी हॉर्न बजाता था, वो आदत रह गया है। वो एक कहावत है ना कि स्विमिंग पूल है लेकिन बाल्टी से नहा रहा हूँ, ऐसा है मेरे साथ। ओ तेरी सुपर बाइक गाइस ऐसे चलाना चाहिए, सही में यार। मैं तो चला ही नहीं पाता हूँ ऐसे, क्या करूँ भाई। जो भैया पास से गए जिप जैप जूम हो गया। देख रहे हो 7:10 हो रहा है। अरे बाप, सुबह सुबह आज दिन पे कितना ज्यादा भीड़। सही है। चलो भाई इधर पार्क कर देते हैं, और भी बाइक्स आ रहे हैं। बूम बूम, सही साउंड है भाई। सो भाई देख पा रहे हो कि सुबह सुबह आज़ादीन ढाबा पे आ चुके हैं। सो बहुत बार ही आए आज़ादीन ढाबा पे, पहली बार नहीं है, ठीक है। सो क्या क्या बाइक्स आए देख सकते हो। सो मैं देख रहा हूँ ना, इधर उधर भी डानकुनी टोल पे भी देख रहा था। जो जीटी है ना, कितना सुंदर ग्राफिक्स किया हुआ है, सही में गाइस। और एक एक करके और भी बाइक्स आ रहे हैं, और उस साइड रखे अपना बाइक। सभी बाइक देख सकते हो, कावासाकी बाइक 100 तक का हुआ है। ओहो 900 क्या लगता है भाई, सही लगता है 900। खबूस सर, मॉर्निंग ब्लॉग बनाया तुम बनाया ब्लॉग? कैमरा तो खत्म हो गया। कहाँ फेंक दियो कैमरा? वो इधर ही वो चला रहे थे, मैं पीछे बैठा था, वो ऐसे करके खुल गया, मैं उसको पकड़ के रखा सुंदर भैया को। किस्मत अच्छा था जो मिल गया। सो भाई आ चुके हैं आज़ादीन के अंदर। सुबह आते ही ले लिए है चाय, ठीक है। और ये आज हम लोग सभी लोग आए हैं, ठीक है। ये भैया बहुत दिनों के बाद आए हैं राइड पे, और ये रूपक भैया, ये रॉबिन, ठीक है। ये रूपक भैया बोला, तुमको रॉबिन बोला मैंने। तो चलो भाई अभी चाय पीते हैं और बाहर चल के दिखाते हैं कौन कौन सा बाइक्स आए हैं।